क्या आपके पास 100% ओरिजिनल डिस्प्ले है? कहाँ से लाते हो? सर्विस सेंटर वाले तो नहीं देते। ये सारे क्वेश्चन के आंसर अगर चाहिए तो मेरा चैनल देखते रहो और इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लो, क्योंकि हम हर वीडियो में आपको दिखाते हैं हम कौन सी डिस्प्ले डाल रहे हैं, क्या क्वालिटी लगा रहे हैं, कस्टमर ऑन डिमांड। बेसिकली हम ओरिजिनल डिस्प्ले का ही काम करते हैं, मतलब 1% मान लो कि कस्टमर बोल दे कि हमें कॉपी लगवानी तो हम कॉपी लगाते हैं, वरना हम 100% ओरिजिनल ही डिस्प्ले लगाते हैं। और अगर आपको ये जानना है कि हम कहाँ से लाते हैं तो उसके लिए मैं एक बड़ा वीडियो